हेलो गाइस, आज हम फिर से खेलने वाले इंडियन बाइक ड्राइविंग थ्रिल। पिछली वीडियो में देखा होगा हमने 25 नंबर की गाड़ी को लॉगिन किया था गाइस। गाइस इस वीडियो में अभी तो अपने पास स्कॉर्पियो एन है। आप चैनल को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी सब्सक्राइब करो। पहले आप करो सब्सक्राइब। कर लिया? अब चलाते हैं गाइस गाड़ी। जैसे बहुत धीरे चलती है, मतलब दरवाज़ा। अब अपन चलाते हैं गाड़ी। 2 नंबर की चलाए, 25 नंबर की ले लेते गाइस। इसमें अंदर का नहीं देख सकते। गैस इस बार मिलिट्री बेस जाके इन सबको उड़ा देते गैस। उनको बहुत गुस्सा आता है, अपन को मारने किससे आते गैस ये। गैस ये आगे है, हमें मारने। ठोक दूंगा यहीं पे गैस। लाइन बना के आ रहे हैं सारे। एक ही बार में ठोक देते इन्हें। गैस यहाँ से अपन टैंक भी चुरा सकते हैं इनका, हेलीकॉप्टर भी चुरा सकते हैं इनका। और गाइस इसमें नई नई चीज़ें आई है गाइस, आपको बता देता हूँ। जैसे मैं बताता हूँ, इस गेम में आया है एक तो हेलीकॉप्टर, जो आपको किसी को नहीं पता होगा। किन किन को पता होगा? 8 दब गया गाइस गलती से। 801 ये हेलीकॉप्टर पुलिस लिखा हुआ जिसमें गाइस पुलिस क्या हेलीकॉप्टर है गाइस ये। और इसमें इनविजिबल गाड़ी भी आई है। इनविजिबल गाड़ी भी बताते हैं आपको इधर के। इनविजिबल गाड़ी जैसे एक है अपने पास, इंटू करके एक दबाओ, नहीं एक करके इंटू दबाओ, इससे आएगी इनविजिबल डिफेंडर। और 2 इंटू करोगे तो ये आएगी अपने पास बस। 3 इंटू करोगे तो आएगी अपने पास कुछ नहीं आएगा गैस। 2 गाड़ी इनविजिबल दी है अपन को, दोनों गैस चलती है बस 100 की स्पीड चलती है। और अपनी डिफेंडर इनविजिबल है गैस, अपन पीछे नहीं जा सकते। अब हेलीकॉप्टर से जाते गैस, पुलिस का हेलीकॉप्टर गैस। इधर लोग भी है, आप गौर से देखो तो 2 लोग हैं अंदर। आपके अंदर भी है हेलीकॉप्टर, ले सकते हो आप भी। और डिफेंडर सब आएगी आपके गेम में, सब है। गैस सब आइए आप में। गैस आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो गैस। आप सब्सक्राइब करोगे तो मैं आपको मेरी जितनी भी वीडियो आई है सब मिलेगी। मैं हर दिन वीडियो भेजता हूँ, कभी कभी नहीं भेजता हूँ गैस, बाकी भेजता हूँ मैं हर बार गैस। आज की वीडियो में बस इतना ही। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और चैनल को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चैनल को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइस, अभी करो सब्सक्राइब गाइस। चैनल को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। चैनल को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब